हेलो एवरीवन वेलकम टू बॉटनीवर्स। आज आम फंजाई डेफिनेशन तार जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स एंड प्लांट एंड एनिमल मानक सह सेमानकर एफिनिटीज विषय जानिबा। प्रथमे आम जानिबा फंजाई कौन। आपण माने देखिथिबे घरे ब्रेड बहुत दिन रहीगला परे सेथिरे ब्लू ग्रीन कलर किछि देखा जाए, जहाको आम साधारणतः फिंपी हेछि बोली कहंती। तो ये फिंपीटा कौन? एगुड़िक होची फंजाई। चलंतु एई फंजाई विषय जानिबा। फंजाई आर ए स्पेशल ग्रुप ऑफ प्लांट्स that lack chlorophyll and include thalloid, eukaryotic, heterotrophic organisms of variable forms, behaviors and life cycles. तो फंजाई कौन? एक स्पेशल ग्रुप ऑफ प्लांट्स दैट लैक क्लोरोफिल, माने सेमानकर क्लोरोफिल न थाए एंड इंक्लूड थालोइड। थालोइड माने एन ऑर्गेनिज्म दैट पोजेस ए थालस, ताकू आमे थालोइड कहबा। यूकारियोटिक माने जो मानकर ट्रू न्यूक्लियस थाए आमे ताकू यूकारियोटिक ऑर्गेनिज्म बोली कहबा। हेटेरोट्रॉफिक माने जो ऑर्गेनिज्म माने निज खाद्य निजे प्रस्तुत करि पारंती नहीं, से माने खाद्य पई साधारणतः अन्य ऑर्गेनिज्म मानक उपरे निर्भरशील होंती। It include yeast, mold, mildews, mushroom, rust and smut, etc. The word fungus originated from Latin word fungus meaning mushroom. तो फंगस टा गोटे लैटिन वर्ड जार मीनिंग होची मशरूम। द साइंटिफिक स्टडी ऑफ फंजाई नोन एज माइकोलॉजी। तो स्टडी ऑफ फंजाई को आमे कोन कहबा? माइकोलॉजी। एटा बहुत इंपोर्टेंट 1 मार्क क्वेश्चन पई। Father of mycology is Anton D. Vary. It's also important for 1 mark question, so remember this. Then tara definition. Fungi are a kingdom of eukaryotic organisms that are primarily heterotrophic, absorbing nutrients from organic material in their environment. So fungi are eukaryotic organism and primarily heterotrophic, means they cannot make their own food. Absorbing nutrient from organic material in their environment. तो एमाने कौन करती? ऑर्गेनिक मटेरियल लू न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करती। दे हैव सेल वॉल मेड अप ऑफ काइटिन, रिप्रोड्यूस थ्रू स्पोर्स एंड कैन एग्जिस्ट एज यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिजम्स। तो फंजाई मानकर सेल वॉल काइटिन द्वारा गठित, आ एमाने स्पोर द्वारा रिप्रोड्यूस करती। आ ये यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो पारती, जमीती कि ईस्ट कि मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म हो पारती, जमीती कि मोल्ड एंड मशरूम। देन आम जानिबा तांकर जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स विषय। फंजाई आर यूकारियोटिक। फंजाई हैव कॉम्प्लेक्स सेल विथ ए ट्रू न्यूक्लियस एंड मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल। मु पूर्वरु कहिछि कि फंजाई माने हेउछंती यूकारियोटिक ऑर्गेनिजम्स, काहेकि ना सेमानकर ट्रू न्यूक्लियस थाए एंड मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल, जेमिति कि माइटोकॉन्ड्रिया, गल्गी apparatus, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, एगुड़ा सबू फंजाई रा सेल में प्रेजेंट थाए। देन फंजाई आर हेटेरोट्रॉफिक। दे कैन नॉट मेक देयर ओन फूड एंड एब्जॉर्ब न्यूट्रिएंट फ्रॉम अदर ऑर्गेनिजम्स एइदर लिविंग और डेड। तो फंजाई माने निज खाद्य निजे प्रस्तुत करि पारंती नहीं, से माने आइदर लिविंग ऑर्गेनिज्म मानक उपरे निर्भरशील नहले डेड ऑर्गेनिज्म मानक उपरे निर्भरशील। जदि से माने लिविंग ऑर्गेनिज्म मानक उपरे डिपेंड होंदी तले से मानक आमे पैरासाइट कहबा। जदि डेड ऑर्गेनिज्म मानक उपरे डिपेंड करंती आमे तांको सैप्रोफाइट्स बोली कहबा। देयर सेल वॉल आर मेड अप ऑफ काइटिन नॉट सेलुलोज। तो फंजाई मानकर सेल वॉल काइटिन द्वारा गठित, जेमिति प्लांट सेल सेल वॉल सेलुलोज द्वारा गठित, सेमती फंजाई सेल वॉल काइटिन द्वारा गठित। बॉडी स्ट्रक्चर। मोस्ट फंजाई आर मल्टीसेलुलर लाइक मोल्ड एंड मशरूम, बट सम लाइक यीस्ट आर यूनिसेलुलर। ग्रोथ फॉर्म। मल्टीसेलुलर फंजाई ग्रो एज ए नेटवर्क्स ऑफ thin filament called hyphae which form a mass called a mycelium. तो फंजाई माने गोटे थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर रे ग्रो करती, तो आमे ताकू हाइपी कहबा। आउ बहुत सारा हाइपी मिसिकी गोटे माइसेलियम आमे ताकू कहबा। रिप्रोडक्शन। दे रिप्रोड्यूस बाय स्पोर्स which can be produced sexually or asexually. Habitat.
Fungi thrive in moist, dark environments and are found in soil, water and decaying material. तो फंजाई माने कोठी देखा जाती सॉइल रे वाटर रे एंड डिकेइंग मटेरियल माने पचासड़ा जिनिस रे माने देखा जाती. न्यूट्रिशन मेनी फंजाई secrete enzymes outside their bodies to break down complex molecules then absorb the nutrients. This is called external digestion. तो फंजाई सेमानक बॉडी रू गोटे एंजाइम सिक्रेट करती जोटा कि कॉम्प्लेक्स मॉलिक्यूल को ब्रेक डाउन करिकी सिंपल फॉर्म रे हवा पई सहायता करे. एटा सेमानक न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करिबारे हेल्प करे. ए जो प्रोसेस टाकू एक्सटर्नल डाइजेशन बोली कुहा जाय. डाइवर्सिटी द फंजाई किंगडम इंक्लूड मोल्ड, यीस्ट, मशरूम्स एंड मोर स्पेशलाइज्ड ग्रुप लाइक लाइकेन्स एंड माइकोराइजा. लाइकेन होची फंजाई आउ आल्गीर गोटे कॉम्बिनेशन एंड माइकोराइजा एमाने प्लांट रो रूट रे देखा जांदी एवं सेमानकु वाटर आउ न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करिबारे हेल्प करंती. Affinities with plants and animals. Fungi and animals are more closely related to each other than either is to plants. Both animals and fungi belong to the Opisthokon's groups. Opisthokon's group माने both animal and fungi ए ग्रुप रू belong करंती. They share certain features like using chitin. Fungi use it in their cell walls and animals use it in things like insect exoskeletons. तो fungi मानकर cell wall chitin द्वारा गठित आउ किछिटा insect सेमानकर exoskeleton ने chitin को यूज करंती. Exoskeleton होजी it's made up of chitin and protein that cover their entire body. माने ए एक्जोस्केलेटन टा इनसेक्ट रो एंटायर बॉडी ऊपर कवर होगी थाए. एटा सेमानकु प्रोटेक्शन देवारे सहायता करे. स्ट्रक्चरल सपोर्ट दे आउ कोन ना वाटर लॉस को प्रिवेंशन करबा पई मध्ये हेल्प करे. बोथ स्टोर एनर्जी एज ग्लाइकोजेन. तो बोथ एनिमल एंड फंजाई ग्लाइकोजेन ही माने एनर्जी स्टोर करंदी एंड प्लांट्स यूज स्टार्च इंस्टेड. तो प्लांट रो एनर्जी स्टोर केमती हुए ना स्टार्च द्वारा. Fungi and plants seem similar at first because they are both often stationary and can grow from the ground. माने fungi और plants seem similar कहीं कि से माने both stationary माने move करी पारंतिनी and can grow from the ground माने उभय plant और fungi ground रे grow करी पारंती. But plants perform photosynthesis, fungi do not. प्लांट फोटोसिंथेसिस द्वारा तार खाद्य प्रस्तुत करे किंतु फंजाई करि पारे नहीं कहीं से माने होचंती हेटेरोट्रॉफिक. फंजाई गेट न्यूट्रिएंट्स बाय डिकम्पोजिंग ऑर्गेनिक मटेरियल और फॉर्मिंग सिम्बायोटिक रिलेशनशिप. तो फंजाई माने ऑर्गेनिक मटेरियल को डिकम्पोज करिकी न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करंती और फॉर्मिंग सिम्बायोटिक रिलेशनशिप. सिम्बायोटिक रिलेशनशिप माने दीटा डिफरेंट ऑर्गेनिज्म एकाठी रहंती एवं दुहे दुईंकर बेनिफिट करि पारंती किंबा हार्म भी करि पारंती ताको आमे सिम्बायोटिक रिलेशनशिप कहबा. However, fungi do have strong ecological connection with plants. Mycorrhizal fungi form partnership with plants' roots, helping them absorb water and nutrient, and in return, plant give fungi sugars. तो mycorrhizal fungi plant रो root रे थाए तो सेमानकु वाटर एब्जॉर्ब करिबारे आ न्यूट्रिएंट एब्जॉर्ब करिबारे हेल्प करे. ता बदल रे प्लांट को करे ना फंजाई को सुगर प्रोवाइड करे. दिस रिलेशनशिप इज एंशिएंट एंड एसेंशियल फॉर मेनी इकोसिस्टम. सो दिस इज फॉर टुडे. थैंक यू एवरीवन. सी यू इन नेक्स्ट वीडियो.